तो दोस्तों जिस गेंद से आप खेलते थे क्या आपको पता है किससे बनाई जाती है, जो कि 20 से 25 रुपए में मिलती थी। चलो मैं दिखाता हूँ इसको दोस्तों। फैक्ट्री पहले बहुत सारे सीट को लिया जाता है जो कि प्लास्टिक का होता है। इसको चौकोरा काट कर साइड में रख लिया जाता है। इसको मशीन में डालने के बाद इसको सांचे में दबा दिया जाता है, जिससे ये रबड़ गेंद के आकार में आ जाता है। इसको बाहर निकाल कर इस तरह से साइड में रख लिया जाता है। फिर इस मशीन से इसको कट कर लिया जाता है। इसके बाहरी हिस्से को खराब को बाहर निकाल लिया जाता है। फिर यहाँ पर कलर करने के बाद इसको गोंद में डुबोकर आपस में चिपका लिया जाता है। इस प्रकार सांचे में रखने के बाद इसको इसके ऊपर वाला ढक्कन भी लेकर आकर इसको दबाकर अच्छे से पैक कर दिया जाता है। पैक करने का इस मशीन में इसको दबा दिया जाता है, जिससे ये अच्छा से चिपक जाता है दोस्तों आपस में। और चिपकने को बाहर निकाल लिया जाता है। फिर अच्छे से गोंद का घोल लिया जाता है और उसके अंदर इसको अच्छे से गोंद में मिक्स कर लिया जाता है, जिससे इसमें चिपकन बना रहे। और चिपकन बन के रहने से इसके ऊपर अभी चढ़ा जाएगा इसका जो कपड़ा होता है। यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों, इस कपड़े को चढ़ाने के बाद इसके अंदर एक रबड़ जैसा रस्सी भी आती है, इसको भी चिपका दिया जाता है। बनकर तैयार है। वीडियो को लाकर चैनल को सब्सक्राइब करें।